वेलकम बैक दोस्तों आज ये हमारे पास XUV 300 गाड़ी है और इसके अंदर जो फॉल्ट है हमारा स्टीयरिंग आवाज़ कर रहा है। स्टीयरिंग को जब हम घुमाते हैं तो मैं एक बार पहले आपको चेक कराता हूँ। ये मैंने गाड़ी स्टार्ट कर दिया और जब हमने गाड़ी स्टार्ट कर दिया और उसके बाद जब हम स्टीयरिंग को घुमाते हैं तो आप एक बार ध्यान से नोटिस करिएगा आवाज़ के ऊपर। तो ये जो आवाज़ आप देख रहे हैं ये वाली, तो इससे स्टीयरिंग में ये आवाज़ आ रहा है। और हम जब राइट या लेफ़्ट स्टीयरिंग जब हम काटते हैं तो ये आवाज़ आती है, ये वाली। ऐसा लगता है जैसे हमारा स्टीयरिंग कोई चीज़ जाम है। और स्टीयरिंग, हालांकि स्टीयरिंग फ्री है, स्टीयरिंग में कोई मतलब प्रॉब्लम नहीं है, मगर जो आवाज़ है स्टीयरिंग का वो ज़्यादा है। गाड़ी चलाते समय बहुत महसूस होता है, गाड़ी चलाते समय आवाज़ का। तो जो ये आवाज़ देख रहे हैं ये वाली इसके अंदर आवाज़ है। तो दोस्तों जो आप इस आवाज़ को हम कैसे बंद करें और इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, और बने रहे हमारे इस वीडियो में। तो चलिए हम शुरू करते हैं। अपना जो फिटिंग है वो पहले हम खोलेंगे। तो इसके लिए जो हमारा ये फिटिंग है, हमने अपना एयर बैग का जो कंट्रोल होता है जो हमारा स्टीयरिंग का ये वाला, तो इस पार्ट को खोलेंगे। और इस पार्ट को खोलने के लिए हमारा पीछे लॉक्स होते हैं, तो उसको हम रिमूव करेंगे और कैसे खुलता है ये भी आपको दिखाएंगे। तो खोलने से पहले हम एक बार आपको मीटर पे चेक कराते हैं कि मीटर में कोई लाइट नहीं है, सिर्फ चेक इंजन की लाइट आ रही है, एयर बैग की लाइट हमारी नहीं आ रही है। तो अब हम इसका ये पार्ट खोलेंगे और ये कैसे खुलता है ये मैं आपको एक बार बताता हूँ। तो सबसे पहले हम जो अपना स्टीयरिंग लेफ़्ट कट में करके, जो हमारे पीछे एक पेच लगा हुआ है जो आप देख पा रहे होंगे ये वाला, तो इसको खोलेंगे। और इस तरफ भी होता है एक पेच, इसको भी खोलेंगे। और एक पेच नीचे होता है, तो ये पेच हमारा खोल के जो पीछे का कवर है, स्टीयरिंग का पीछे का जो कवर है, इसको हम बाहर की तरफ निकालेंगे। फिर हम अपने आसानी से इस पार्ट को खोलेंगे। हालांकि अगर हम ये पार्ट नहीं खोले तो भी हमारा जो स्टीयरिंग का ये कंट्रोल है ये भी खुल सकता है, मगर जो हमने थोड़ा सा तरीके से काम करना है तो अच्छे से फिटिंग खोलेंगे प्रॉपर तरीके से और काम करेंगे। तो हम पेज खोलते हैं अपना। तो हमारा ये दोनों पेज खुल चुका है। अब हम जो इसका नीचे का पेज है इसको खोलेंगे, वो हमारा इस तरफ लगा होता है। तो लगभग हमारे पेज जो हैं वो सारे खुल चुके हैं। गाड़ी को ऑफ करेंगे। कोई भी फिटिंग अगर हम खोलें तो बिल्कुल सावधानी से खोलनी चाहिए, क्योंकि हर जगह सेंसर लगे होते हैं और कोई सॉकेट जो टूट ना जाए। तो हमने नीचे का भी फिटिंग खोल दिया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और जो पीछे का कवर है हमने पूरा निकाल दिया। अब हम ये जो पार्ट है अपना स्टीयरिंग का, इसको कैसे खोले ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए मैं एक बार गाड़ी फिर से स्टार्ट करूँगा। गाड़ी हमारी स्टार्ट हो चुकी है। तो जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं, ये जो होल देख रहे हैं कि ये, और एक हमारा ये वाला और दूसरा हमारा एक ये, तो ये जो हमारे 3 होल हैं इसमें लॉक होते हैं। और उस लॉक को हम प्रेस करेंगे तो हमारा जो कवर है, जो हमारा कवर है अपना एयर बैग वाला, उसको निकालने में आसानी हो जाएगी हमें। तो
तो इस लॉक को खोलने में आप इस टूल का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। या आपके पास कोई पेचकस हो या कोई सुम्बी टाइप हो जो गोल अपना नुकीली टाइप हो, उसका आप यूज़ करके ये लॉक खोल सकते हैं। तो मैं कैसे लॉक खोलता हूँ एक बार मैं आपको ये दिखाता हूँ। थोड़ा सा मैं आपको क्लियर नहीं दिखा पा रहा हूँ। एक अंदर इसके अंदर जो लॉक होता है वो प्रेस करने, जैसे हम प्रेस करेंगे दबाएंगे तो ये हमारा कवर बाहर की तरफ आ जाएगा। तो मैं एक बार ये आपको करके दिखाता हूँ। तो जैसा कि दोस्तों देखा मैंने, ये प्रेस करा और ये थोड़ा सा बाहर की तरफ आ गया है। अब हम इसको नीचे की तरफ करेंगे तो ये प्रेस करने से भी हमारा ये बाहर की तरफ आ गया है थोड़ा सा। अब हम फिर से जो राइट में है इस लॉक को भी प्रेस करेंगे। तो हमारा इधर से भी लॉक बाहर आ चुका है। तो जैसा कि दोस्तों देखा, लॉक प्रेस करने से हमारा ये बाहर आ चुका है। तो ये हमारा प्रॉपर आसानी से ये जो कवर है ये खुल चुका है। तो मैं एक बार आपको फिर से जो इसके लॉक होते हैं वो कैसे वर्किंग होते हैं मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। तो इसके लिए हमें एक बार ये जो अपना कपलर है, जो सॉकेट है, इस सॉकेट को हम खोलेंगे। और ये सॉकेट थोड़ा सा पेचकस से जो ऑरेंज कलर की आप लॉक देख रहे हैं इसको ऊपर की तरफ उठाएंगे तो ये हमारा सॉकेट बाहर आ जाएगा। दोस्तों जैसा कि देख रहे हैं, इसमें पहले किसी ने जुगाड़ कर रखा है, किसी ने अपना एयरबैग का काम कर रखा है और इसका सॉकेट काट रखा है। तो इसका मतलब ये है कि ये गाड़ी कभी एक्सीडेंट हुई होगी जिसके कारण ये एयरबैग सारे खुल गए होंगे, तो ये बंद कर दिया गया है एयरबैग का। तो हमने ये अब कपलर खोलना नहीं है, अब ये सिर्फ जो हॉर्न का लॉक है इसको खोलना है और फिर बाहर हम निकालेंगे। तो जो हमारा ये कवर है, जो अपना जिसमें अपना एयरबैग का होता है कंट्रोल, गोवा जिसे हम बैलून भी कहते हैं, तो इस कंट्रोल में ही होता है। और जो हमारा लॉक होता है, मैं एक बार आपको लॉक की तरफ दिखाता हूँ। जब हम पेचकस से प्रेस करते हैं तो ये लॉक हमारा अंदर की तरफ दबता है ऐसे, और एक ये लॉक होता है। इन दोनों लॉक को प्रेस करने से हमारा जो दोनों की साइड है वो बाहर आ जाता है। और जो तीसरा प्लास्टिक का लॉक होता है, इसको थोड़ा सा हम ऐसे जब प्रेस करेंगे तो ये भी बाहर आ जाएगा। तो इसको खोलने में कोई हमारा मेहनत का काम नहीं है, सिर्फ अपना सफाई से और पिन पेचकस से, या आपके पास कोई नुकीला पेचकस हो या सुम्बी हो, उस तरीके से आप ये पार्ट खोल सकते हैं बिना किसी मेहनत के। तो इसका जो अपना कंट्रोल है लगभग हमने सारा निकाल दिया है। अब इसका जो नट है, जो स्टीयरिंग का, इस स्टीयरिंग का जो नट है उसको खोलेंगे और फिर हम चेक करेंगे कि आवाज़ हमारी किस में आ रही है। हमारा पीछे क्लॉक स्प्रिंग है जिसे हम रिबन कहते हैं, उसमें से आवाज़ आ रही है, या कॉलम से आवाज़ आ रही है, या कोई पार्ट हमारा टच हो रहा है उसकी आवाज़ आ रही है। तो ये चीज़ हम चेक करेंगे अभी स्टेप टू स्टेप। तो अब हम इसका जो बोल्ट है, जो नट है हमारा 22 नंबर की, इसमें गोटी लगेगी और इसको खोलेंगे। अब हमने जो इसका नट है वो खोल दिया है। अब स्टीयरिंग बाहर निकालने के लिए हमें गाड़ी स्टार्ट करके स्टीयरिंग को सीधा करना होगा। तो गाड़ी स्टार्ट करते हैं। हमने गाड़ी स्टार्ट कर दिया है। अब हम इसका स्टीयरिंग सीधा करके फिर इसको बाहर की तरफ निकालेंगे। तो इस गाड़ी में जो हमारी XUV 300 है, इसमें स्टीयरिंग सीधा का हम बाहर भी चेक कर सकते हैं और मीटर में भी चेक कर सकते हैं। जैसे कि आप मीटर में देख रहे हैं, ये हमारा ये जो बता रहा है, जो गाड़ी का सिस्टम है, जो अपना स्टीयरिंग कितना मोड़ रहे हैं,
राइट या लेफ़्ट। तो ये चीज़ हमने बिल्कुल सीधा स्ट्रेट रखना है, बिल्कुल स्ट्रेट, और तब हमने ये स्टीयरिंग को बाहर की तरफ खींचना है। तो थोड़ा सा हम हल्का हल्का चोट मारेंगे अगर हाथ से, तो ये स्टीयरिंग बिल्कुल आसानी से बाहर आ जाता है, कोई इसमें लॉक सिस्टम की मेहनत की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो जो वायर है, जो इसके कपलर हैं, वो हमने, जैसा कि आपने देखा है, स्टीयरिंग हमने बिल्कुल आसानी से निकाल दिया है। अब जो इसका क्लॉक स्प्रिंग है, जो इसका रिबन है, जो ये पार्ट है, इसको बाहर निकालेंगे और तब हम अपना स्टीयरिंग लगा के चेक करेंगे कि तब हमारी स्टीयरिंग में आवाज़ आ रहा है या नहीं। तो इसको खोलने के लिए यहाँ पे एक ये लॉक लगा हुआ है, एक पीछे की तरफ है और एक हमारा ऊपर की तरफ है। तो ये लॉक हम हल्का सा प्रेस करेंगे तो ये बाहर की तरफ आ जाएगा, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं। तो ये हमारा बिल्कुल आसानी से बाहर की तरफ आ गया है। और जो इसका नीचे सॉकेट है, तो जो इसका सॉकेट है उसको भी हम बाहर आसानी से जो खींच के, जो ये प्रेस करेंगे लॉक इधर ये वाला, तो ये जब हम प्रेस करेंगे ये, तो ये हमारा आसानी से बाहर आ जाएगा। अब हमने जो इसका रिबन है वो निकाल लिया है, और बिल्कुल इस रिबन को कहीं पे भी हम घुमाएंगे नहीं। अगर आपने घुमाना है तो टेप से या कहीं एक जगह लॉक कर दें ताकि ये रिबन इधर उधर ना घूमे। और स्टीयरिंग में पहले भी जैसे कि देख रहे हैं इसमें ग्रीस लगाया हुआ है, इसका मतलब ये है कि आवाज़ के लिए पहले भी इसका काम हुआ है। तो अब हम एक बार स्टीयरिंग इसके अंदर लगा के चेक करते हैं कि इसमें आवाज़ आ रही है या नहीं। तो जैसा कि दोस्तों देख रहे हैं, जो हमने अपना क्लॉक स्प्रिंग है और सारा चीज़ कंट्रोल निकालने के बाद से भी हमारे इसमें थोड़ी सी आवाज़ है, जो बिल्कुल सेम आवाज़ है। ये तो दोस्तों जो इसका ये आवाज़ है ये कॉलम से आ रहा है हमारा। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, इसमें ऑयलिंग या ग्रीसिंग की पहले भी किसी ने कोशिश कर रखी है आवाज़ बंद करने के लिए। तो जैसा कि दोस्तों देखा आपने कि इसका कॉलम के अंदर आवाज़ था, हमने जो सारी फिटिंग थी वो हमने खोल दिया था, फिर भी इसका कॉलम के अंदर आवाज़ था। और कॉलम पहले भी किसी ने रिपेयरिंग करने की कोशिश कर रखी थी, सिर्फ ऊपर से ग्रीस लगा रखा था किसी ने। इसका अंदर जो प्रॉब्लम था वो हमने क्लियर कर दिया है, शॉर्ट आउट जो इसका प्रॉब्लम था वो हमने सॉल्व कर दिया है, जो आवाज़ जिसके कारण आवाज़ आ रहा था। तो हमने लगभग ये कॉलम रिपेयर कर दिया है। किसी ने यहाँ से सिर्फ ऊपर से ग्रीस लगाया था, इसके अंदर की तरफ हमने कॉलम पूरा खोला नहीं, लगे लगे में ही इसका जो ऑयलिंग था और ग्रीस था जो नीचे तक नहीं पहुँच पा रहा था वो भी हमने क्लियर कर दिया है। अब मैं एक बार आपको इसका जो कॉलम है मैं स्टीयरिंग लगा के और आवाज़ एक बार सुनाता हूँ कि हमारा जो काम है वो प्रॉपर तरीके से सक्सेस हुआ है या नहीं। तो जैसा कि आपने देखा मैंने स्टीयरिंग फिटिंग कर दिया है। अब मैं हल्के हल्के हाथ से स्टीयरिंग घुमा रहा हूँ, तो आप ध्यान से नोटिस करिएगा आवाज़ के ऊपर। तो जैसा कि दोस्तों देख पा रहे हैं आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है। पहले हमारा हल्के हाथ से ही घुमाने पे भी ऐसे बहुत आवाज़ आती थी, चिर चिर की जैसे, और अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। मैं एक बार फिर से आपको घुमा के दिखा रहा हूँ। ये हमारा पूरा लास्ट हो गया स्टीयरिंग। अब हम लेफ़्ट में काटेंगे। तो जैसे कि दोस्तों देखा आपने, इसके अंदर मैंने लेफ़्ट में भी पूरा काट दिया स्टीयरिंग, और ये हमारा यहाँ पे एंड हो चुका है स्टीयरिंग का। और जो हमारा जो इसका आवाज़ जो आ रहा था पहले वो अब बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी साइलेंट है स्टीयरिंग।
पहले हमारा आवाज़ स्टीयरिंग में बहुत ज़्यादा आ रहा था, जिसके कारण गाड़ी चलाते समय थोड़ा सा इरिटेट भी हो जाते थे। अब बिल्कुल भी नहीं है। अब मैं एक बार आपको स्पीड से घुमा के दिखाता हूँ स्टीयरिंग को। तो जैसे कि दोस्तों देखा आपने, इसके अंदर अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। हमने जो इसका कॉलम है वो रिपेयरिंग कर चुके हैं, और रिपेयरिंग करने के बाद से जो इसका आवाज़ की जो प्रॉब्लम है वो बिल्कुल क्लियर हो चुका है। पहले भी किसी ने इसका कॉलम रिपेयरिंग करने की कोशिश करी थी, मगर आवाज़ इसका गया नहीं था। तो जिस कारण से हमारे पास ये गाड़ी आई और हमने इसका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर दिया है। तो अभी तो मैंने जो फिटिंग है वो टेम्परेरी सिर्फ स्टीयरिंग लगाया है। अब मैं एक बार आपको पूरी गाड़ी की फ़िटिंग बना के फिर मैं आपको एक बार दोबारा चेक कराता हूँ। जैसे कि दोस्तों देखा, मैंने लगभग सारी फ़िटिंग कर दिया है। अभी मैंने सिर्फ ये वाला कवर नहीं लगाया है, बाकी सारी फ़िटिंग कर दी है A to Z। और एक बार मैं इस पर भी आपको चेक करा देता हूँ। गाड़ी हमारे स्टार्ट है। तो जैसे कि दोस्तों देख रहे हैं, इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है, और जो हमारा काम है वो प्रॉपर तरीके से सक्सेस हो चुका है। अब मैं एक बार आपको ये वाला जो कवर है इसकी फ़िटिंग भी कर दूं और फिर मैं आपको चेक कराता हूं। तो हमने जो इसका एयरबैग वाला जो कवर है, ये हॉर्न वाला, ये भी हमने लगा दिया है, और प्रॉपर तरीके से हमने सारी फ़िटिंग कर दी है A to Z। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सारी फ़िटिंग हो चुकी है। तो जो जो पार्ट हमने खोला था सारा फिटिंग कर दिया है। अब मैं एक बार आपको इस पर भी एक बार आवाज़ सुनाता हूँ, तो आप ध्यान से नोटिस करिएगा। एक बार आप धीरे धीरे भी मैं स्टीयरिंग घुमा के दिखा रहा हूँ, एक बार आप इस पर भी चेक करें। मैं जितना कोशिश कर पा रहा हूँ आपको आवाज़ सुनाने की, आप ध्यान से सुनिएगा। हालांकि इसमें कोई आवाज़ नहीं है, ये सिर्फ मैं आपकी तसल्ली के लिए, और वीडियो मैंने बनाया है उस अपनी तसल्ली के लिए ये मैं आपको चेक करा रहा हूँ। तो हमारे मीटर पे भी स्टीयरिंग बिल्कुल सीधा है, और यहाँ पे भी बिल्कुल सीधा है। तो ये चीज़ हमने प्रॉपर तरीके से नोटिस करनी है कि स्टीयरिंग ज़रा सा भी टेढ़ा नहीं होना चाहिए। हॉर्न हमारा काम कर रहा है। मीटर में जो मैंने सबसे पहले आपको लाइट दिखाई कि कोई लाइट नहीं आ रही, तो ये गाड़ी एक्सीडेंट है, इसका एयरबैग का कनेक्शन किसी ने काट रखा है। तो ज़रूरी नहीं है मीटर से भी किसी ने हटा रखा हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।